हेलो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम जो आपको मेडिसिन के अंदर सीवीएस एग्जामिनेशन कैसे करते हैं वो बात करने वाले हैं। तो पहली वाली वीडियो में हम जो आपका रिस्पिरेटरी सिस्टम एग्जामिनेशन, एब्डोमिनल एग्जामिनेशन, सीएनएस एग्जामिनेशन और ओरिजिनल एग्जाम पहले कर चुके हैं। तो पहला इस सीवीएस एग्जामिनेशन का पार्ट आता है इंस्पेक्शन में। इंस्पेक्शन में हम क्या देखते हैं, हम जेवीपी एग्जामिनेशन करते हैं। जेवीपी क्या होता है, जुगुलर वेनस प्रेशर। ठीक है, पहले पोजीशन पता होना चाहिए, 45 डिग्री एंगल स्पाइन, नेक मसल रिलैक्स होनी चाहिए और 2 स्केल यूज़ करते हैं हम। एक उसमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ हमें पता होनी चाहिए इस लेवल पे कि हाइट ऑफ जेवीपी, ठीक है, और आउटवर्ड और इनवर्ड वेव होती हैं। आउटवर्ड वेव पॉजिटिव वेव होती हैं, वो उनके एग्जाम्पल कौन से हैं, ए सी और वी। इनवर्ड आपके नेगेटिव होती हैं और एक्स वाई डिसेंट उसके एग्जाम्पल है। उसके बाद आता है जो पेरिकोर्डियम होता है। पेरिकोर्डियम होता है उसमें हम देखिए क्या देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं पल्सेशन और सेकंड आता है आपका अपेक्स बीट। अपेक्स बीट कैसे देखते हैं, पल्प ऑफ फिंगर से। और जो बेस ऑफ फिंगर हम यूज़ करते हैं थ्रिल देखने के लिए, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है। और हम स्कार मार्क भी देखते हैं कुछ प्रेजेंट है या नहीं है। तो ये बात हुई है नॉर्मली इंस्पेक्शन की, किसके अंदर, जो आपका सीवीएस एग्जामिनेशन था उसके अंदर। नेक्स्ट आता आपका पैल्पेशन। पैल्पेशन में देखिए, पैल्पेशन में 3 चीज़ देखी जाती हैं। पहले 3 चीज़ पैल्पेट की जाती हैं। कैसे, एक अपेक्स बीट, एक अपेक्स, एक हीव, एक थ्रिल। क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछता है आपसे अपेक्स कैसे पैल्पेट किया जाता है, पल्प ऑफ फिंगर से पैल्पेट किया जाता है। हीव कैसे किया जाता है, वेंट्रल एस्पेक्ट ऑफ हैंड से। नेक्स्ट आता थ्रिल। थ्रिल कैसे किया जाता है, बेस ऑफ फिंगर से। एरिया, जो एरिया है कहाँ पर हम अपेक्स, हीव और थ्रिल पैल्पेट करते हैं। अपेक्स करते हैं 5th इंटरकोस्टल स्पेस के अंदर, मिड क्लेविकुलर लाइन, और हीव लेफ्ट पैरासिटर्नल एरिया, और थ्रिल आपका एरोटिक और पल्मोनरी एरिया में हम पैल्पेट करते हैं। लास्ट पार्ट आता है आपका इसके अंदर ऑस्कल्टेशन। परकशन नहीं करते हैं क्योंकि जो आपका यदि ट्राइकप्सिड और बाइकप्सिड वेजिटेशन है, यदि कुछ प्रेजेंट है ना, तो क्या होता है कि इम्बोलाइज होके वो ब्रेन के अंदर चला जाता है, तो स्ट्रोक या ब्लॉक होने के चांस रहते हैं। इसलिए हम परकशन यूज़ नहीं कर, परकशन मेथड आपका सीरीज के अंदर नहीं करते मेडिसिन के अंदर। तो लास्ट पार्ट आता है ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन में प्रिकोर्डियम हमें पता होने चाहिए कि जो ऑल इंटरकोस्टल स्पेस हैं वो पता होना चाहिए। जो 5th इंटरकोस्टल स्पेस है वो अपेक्स होता है, और मिटर वॉल साउंड वहाँ पर सुनने को मिलती है। मरमर वहाँ पर देखने को सुनने को मिलेगी अपने को। लेफ्ट वेंट्रिकुलर S3 S4 वहाँ पर देखने को मिलेगा, सुनने को मिलेगा। ठीक है, ट्राइकप्सिड एरिया होता है, वहाँ पर अपने को कौन सी साउंड मिलेगी, राइट वेंट्रिकुलर S3 S4 TRTS। ठीक है, ट्राइकप्सिड रिगजिटेशन और ट्राइकप्सिड स्टीनोसिस। एरोटिक एरिया में पता होनी चाहिए कौन सी साउंड। अदर एक चीज़ होती है कि नॉर्मली पोजीशन की हमने पहले बात की थी, लेकिन मिडल साउंड सुनने के लिए लैटरल डेक्यूबिटस और एरोटिक साउंड सुनने के लिए लीन फॉरवर्ड आपका बेटर देन सुपाइन पोजीशन होते हैं। तो ये 2 पॉइंट आपको इन 2 कंडीशन में पता होना चाहिए कि आपके कौन से वो होते हैं। तो दोस्तों ये बात हमने की सीएनएस के सीवीएस एग्जामिनेशन की। पहले हम आपका एब्डोमिनल, रिस्पिरेटरी, सीएनएस, ओरिजिनल कर चुके हैं। तो ये सीवी मेडिसिन के एग्जामिनेशन इतने ही थे। ठीक है, इतनी आपको मेनली का आइडिया होना चाहिए। हम नेक्स्ट स्टार्ट करेंगे सर्जरी की एग्जामिनेशन। ठीक है, तो दोस्तों होप कि इनसे आपको एक आइडिया लगेगा, इनसे आपको एक समझ में आएगा, और भी अच्छा आपको जहाँ आप क्लिनिकल पोस्टिंग होगी तो बहुत अच्छा आप प्रोसीड करोगे। तो देखने के लिए धन्यवाद, बाय।